सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज हम आपके लिए लेके आ चुके हैं मार्शल का स्पीकर, मार्शल का विलन मॉडल। सो आज हम इस वीडियो में थोड़ा बहुत डिटेल्स इसके बारे में बताने वाले हैं एंड मेनली इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं कि मार्शल के स्पीकर में कैसा साउंड आपको मिलता है एंड इस मॉडल में ऐसा क्या खास है जिसकी वजह से ये मॉडल इतना कॉस्टली है। सो इस वीडियो में आज हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसी इसकी साउंड रहती है और क्या क्लैरिटी इसमें मिलती है। तो सबसे पहले करते हैं इसका साउंड टेस्ट, शुरू करते हैं।